गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स। आज हम ए साउंड के लेटर का रिवीजन करेंगे। जो ए साउंड लेटर है उसकी मैंने पहले आपको करवा चुकी हूँ, कई वीडियो हैं आपकी ए साउंड लेटर की। तो आज हम इस जो ये पूरी साउंड के हैं ए डी ए जी ए एम ए एन ए पी और ए टी, आज मैं इनको आपको दोबारा रीड करवा रही हूँ बेटा, और आपको भी ये अपनी घर पे अच्छे से बार बार रीड करना है और इनका रिवीजन करना है। साथ में ये आपको अपनी नोटबुक में भी लिखना है। बी ए डी, तो वही साउंड बेड। डी ए डी, डैड। एल ए डी, लेट। एम ए डी, मैट। पी ए डी, पैट। एस ए डी, सैड। क्योंकि बेटा मैं पहले आपको इनके साउंड अच्छे से करवा चुकी हूँ कि ए जी का होगा एग। बी ए जी, बैग। एल ए जी, लेग। एन ए जी, नेग। आर ए जी, रेग। टी ए जी, टैग। डब्ल्यू ए जी, वेग। और ए एम, डी ए एम, डैम। जे ए एम, जैम। आर ए एम, रैम। एच ए एम, हैम। एस ए एम, सैम। वाई ए एम, यैम। सी ए एन, कैन। एफ ए एन, फैन। एम ए एन, मैन। पी ए एन, पैन। आर ए एन, रैन। बी ए एन, वैन। सी ए पी, कैप। एल ए पी, लैप। एम ए पी, मैप। एन ए पी, नैप। टी ए पी, टैप। जी ए पी, गैप। बी ए टी, बैट। ये ए टी के साउंड आ गए बेटा। बी ए टी, बैट। सी ए टी, कैट। एफ ए टी, फैट। एच ए टी, हैट। एम ए टी, मैट। एस ए टी, सेट। बेटा ये आपको अपनी बुक में से बार बार इनको रीड करना है और अपनी नोटबुक में भी लिखने हैं। थैंक्स।